Hello bachcho, let's see the question. Statement first, medulla oblongata does not cause reflexes like vomiting, coughing and sneezing. Statement second, it has many nerve cells which control autonomic reflexes. Option A, both statement first and statement second are correct. Option B, both statement first and statement second are incorrect. Option C, statement first is correct and statement second is incorrect. And option D, statement first is incorrect and statement second is correct. So firstly see about the key concept of this question, and here we are going to discuss about the medulla oblongata. देखो जो medulla oblongata है that is the part of brain, और ये brain में भी hind brain का part होता है, ठीक है, part of hind brain. अब देखो जो medulla oblongata portion है ये ब्रेन का टर्मिनेट पार्ट है जो कि ब्रेन को स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्ट कर रहा है. अब ये जो मेडुला ऑम्ब्लोगेटा इट फर्दर लीड इनटू द स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, इट फर्दर लीड इनटू द स्पाइनल कॉर्ड. और हम देखते हैं इट कंटेन्स सेंटर्स. मेडुला ऑम्ब्लोगेटा इट कंटेन्स सेंटर्स. कैसे सेंटर्स होते हैं मेडुला ऑम्ब्लोगेटा के पास जो कंट्रोल करते हैं रेस्पिरेशन को. इट कंट्रोल रेस्पिरेशन, ठीक है. इट कंटेन सेंटर्स विच कंट्रोल, जो क्या कंट्रोल करते हैं, विच कंट्रोल्स रेस्पिरेशन, कंट्रोल करते हैं. इट हैज वॉमिटिंग सेंटर, ठीक है, वॉमिटिंग सेंटर. अदर इनवॉलेंट्री, कफिंग, स्नीजिंग, कार्डियोवैस्कुलर रिफ्लेक्सेस. ऑलराइट, क्योंकि ये इन सेंटर को क्यों कंट्रोल करते हैं, ये क्योंकि मेडुला ऑम्ब्लोगेटा के पास नर्व सेल्स है. बिकॉज ये इनको रेगुलेट इसलिए कर रहे हैं बिकॉज इट हैज नर्व सेल्स. और ये जो नर्व सेल्स होती है वो ऑटोनॉमिक, जो इनवॉलेंट्री एक्शंस होते हैं, ऑटोनॉमिक रिफ्लेक्सेस को कंट्रोल करते हैं. इट कंट्रोल्स ऑटोनॉमिक रिफ्लेक्सेस, राइट. तो स्टेटमेंट फर्स्ट में बोला है कि मेडुला ऑम्ब्लोगेटा डज नॉट कॉज रिफ्लेक्सेस. इट इज इनकरेक्ट बिकॉज इट कॉजेज रिफ्लेक्सेस लाइक वॉमिटिंग के लिए, कफिंग, स्नीजिंग के लिए और कार्डियोवेस्कुलर रिफ्लेक्सेस इट हैज, क्योंकि इसके पास नर्व सेल्स है विच कंट्रोल ऑटोनॉमिक रिफ्लेक्सेस. स्टेटमेंट सेकंड तो यहाँ करेक्ट है बट फर्स्ट इज इनकरेक्ट, and which is given in option D. Statement first is incorrect and statement second is correct. So here the finally correct answer is only option D. Hope you understood it well. Best of luck.